ये वीडियो आपके लिए है। मोहब्बत कभी ख़ास लोगों से नहीं होती, जिनसे होती है वही ख़ास बन जाते हैं। मेरे वजूद मेरी रूह में तेरा किस्सा है, तू मेरी ज़िंदगी का सबसे हसीन हिस्सा है। बस समझ लो, प्यार मोहब्बत का इतना अफसाना होता है। कुछ आंखें पागल होती हैं, कुछ दिल दीवाना होता है। और आप हमारी खुशी, हमारा जहां, आपको सोचे बिना हमारा गुजारा कहाँ।